मैं सोचती हूँ कि मोहब्बत का अपना भी एक सलीका होता है और जिस तरह इंसान की गुफ्तगू से उसकी तरबियत का पता चलता है, उसी तरह से उसकी मोहब्बत भी उसके किरदार का तारुफ करवा देती है। मोहब्बत अगर वाकई मोहब्बत हो तो उसमें कब्ज़ा नहीं होता, पनाह होती है। उसमें शोर नहीं होता, इत्मीनान होता है। वो हमारी सांसें तंग नहीं करती, बल्कि हमें अपनी सांसें लेने की जगह देती है। अजीब बात है, हम अक्सर मोहब्बत को उसके अंजाम से पहचानते हैं, जबकि असल में मोहब्बत को उसके रवैये से पहचानना चाहिए। कोई हमसे कितना प्यार करता है, ये उसकी कस्मों से कम और उसके खौफ से ज़्यादा समझ आता है। अगर हम उसके साथ होते हुए हर वक्त गलत समझ जाने से डरते हैं, अगर हर बात नाप तोल कर कहनी पड़ती है, अगर हर खुशी किसी की नाराज़गी की इजाज़त मांगती है, तो मुमकिन है वहाँ मोहब्बत से ज़्यादा किसी और चीज़ का बसेरा हो। मोहब्बत इंसान को महफूज करती है, मशहूर नहीं। मैंने कभी ये नहीं समझा कि किसी को पा लेना मोहब्बत की जीत है, बल्कि मेरे नज़दीक मोहब्बत की जीत तो उस दिन होती है जब हमारे साथ रहकर किसी की रूह हल्का महसूस करे। और हार शायद वो लम्हा है जब कोई अपनी मोहब्बत साबित करने के लिए दूसरे इंसान का सुकून छीन ले। मुझे हमेशा से यही लगता रहा है कि मोहब्बत का इम्तिहान जुदाई से नहीं, इख्तियार से होता है। जब हमारे पास किसी को दुख देने की कुदरत हो और फिर भी हम उसकी हिफाजत चुनें, जब हमारे पास उसकी कमज़ोरियाँ इस्तेमाल करने का मौका हो और हम उन्हें उसकी अमानत समझें, जब हम चाहें तो उसकी ज़िंदगी मुश्किल बना सकते हैं, मगर हम उसके लिए आशियाँ छोड़ दें, तो शायद वही मोहब्बत का सबसे खामोश और सच्चा रूप है। इसलिए मुझे कभी हैरानी नहीं होती जब कोई मोहब्बत के नाम पर नफरत करता है, क्योंकि हर गहरी लगने वाली चीज़ मोहब्बत नहीं होती। कुछ जज्बात सिर्फ मिल्कियत होती है, कुछ सिर्फ अना, कुछ सिर्फ हार मान लेने से इनकार, और फिर लोग उन सब को एक ही नाम दे देते हैं, मोहब्बत। मगर मोहब्बत का मिजाज इतना बेरहम कब से हो गया कि वो उसी दिल को तोड़ दे जिसे अपनी पनाह देने का दावा करती थी। मैं आज भी यही सोचती हूँ कि मोहब्बत का भी अपना एक सलीका होता है, और जिसे ये सलीका ना आए, हो सकता है उसने किसी से शिद्दत ज़रूर की हो, मगर मोहब्बत कभी नहीं की।